दादू, लोग देश से इतना प्यार करते हैं तो फिर कोई उसे कमजोर क्यों करता है? कभी कभी बेटा लोग अपने फायदे को देश से बड़ा मान लेते हैं। पर गलती करने पर दिल डरता नहीं क्या? डरता है, शुरू में डरता है और बहुत डरता है, पर जब लोग बार बार वही गलती करते हैं तो डर धीरे धीरे सुनाई देना बंद हो जाता है। जैसे इस रेडियो की ट्यूनिंग खराब हो जाए तो इसकी आवाज़ खो जाती है। तो फिर आवाज वापस कैसे आती है दादू? बेटा, जब सब लोग मिलकर अपनी अपनी ट्यूनिंग को एक फ्रीक्वेंसी पर लेकर आ जाएं और गलत और सही का फर्क सुनने लगे और कानों पर सालों से पड़ी हुई धूल झड़ने लगे तो आवाज आ जाती है बेटा, ऐसे। एक साथ एक पावर बनकर। यस। देश की असली ताकत है देशवासियों की साझा जिम्मेदारी। हमें अंदर से खोखला कर देने वाले करप्शन और अन्य माल प्रैक्टिसेस के अगेंस्ट सतर्कता, एक साझा जिम्मेदारी। इंडियन ऑयल द्वारा जनहित में जारी।